Okay, guys, let us start with this poem. I hope that you enjoyed reading this poem. Now we are going to look at its meaning. So we are going to read this poem more closely now. I wandered lonely as a cloud. यहाँ पर जो है एज ए क्लाउड मतलब पोइट जो है वो खुद को क्लाउड के साथ कंपेयर कर रहा है. तो जब हम किसी एज या लाइक का यूज करके कंपेयर करते हैं दो अनलाइक चीजों को, ठीक है, तो उसे जो हम सिमिली कहते हैं. ठीक है. I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. कि मैं जो है क्लाउड की तरह जो है अकेले भटक रहा था, जो कि घाटियों और पहाड़ियों के ऊपर जो है फ्लोट करता रहता है, तैरता रहता है. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. जब अचानक से जो है मैंने एक भीड़ देखी, एक झुंड देखा गोल्डन डेफोडिल्स का, सुनहरे डेफोडिल्स का. यहां पर गोल्डन जो है एडजेक्टिव है जो कि डेफोडिल्स का कलर बता रहा है. कहां है? बिसाइड द लेक, बीनीथ द ट्रीज, फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज. झील के किनारे, पेड़ों के नीचे वो जो है फरफरा रहे हैं, नाच रहे हैं, हल्की हल्की जो हवा चल रही है उसमें. Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. जैसे तारे वगैरह एक तरफ से नहीं आसमान में बिखरे हुए दिखाई देते हैं. And twinkle on the Milky Way, राइट. हमारे आकाश गंगा में जिस तरह से तारे बिल्कुल लगता है कि कारपेट की तरह बिछे हुए हैं और टिमटिमा रहे हैं, उसी तरह से they stretched in never ending line along the margin of a bay. वो भी जो है बिल्कुल खत्म ना होने वाले जो है सिलसिले में जो है फैले हुए थे उस बे के किनारे में, उस झील के किनारे में. यहां पर जो है ये कंटिन्यूअस एज द स्टार्स दैट शाइन. तो यहां पर जो है स्टार्स जो है ये भी जो है सिमिली है. यहां पर पोइट जो है डेफोडिल्स जो उस तरह से फैले हुए हैं पेड़ों के नीचे झील के किनारे किनारे, उसको पोइट फिर से जो है किससे कंपेयर कर रहा है? हमारे मिल्की वे में ट्विंकल करने वाले स्टार्स के साथ. आगे पोइट कहता है 10,000 saw I at a glance, tossing their head in a sprightly dance. 10,000 मैंने देखा एक नजर में. जब ये बढ़ा चढ़ा के कहा जाता है इसे कहते हैं हाइपरबोल. ये भी एक लिटरेरी डिवाइस है, सो यू विल हैव टू रिमेंबर इट. ओके, दिस इज, लेट मी जस्ट राइट इट हियर. इट्स कॉल्ड हाइपरबोल. यू कैन मेक द नोट इन योर बुक एज वेल यूजिंग ए पेंसिल. तो 10,000 मैंने देखा एक नजर में, जो कि बिल्कुल जो है खुशी वाले नाच डांस में जो है अपना गर्दन एकदम से हिला रहे थे. द वेव्स बिसाइड देम डांस्ड. वेव्स किधर? क्योंकि पता है ना आपको कि ये डेफोडिल्स कहां पर है? झील के किनारे में ही है, बे के किनारे में ही है, जहां पर की हवा चलने पर जो है ब्रीज चल रही है और उसकी वजह से जो है हल्की हल्की लहरें जो है वो भी उठ रही हैं. तो वही पोइट कहता है द वेव्स बिसाइड देम डांस्ड, कि लहरें जो उनके बगल में हैं वो भी नाची. बट दे आउटडिड द स्पार्कलिंग वेव्स इन ग्ली. लेकिन उन्होंने जो है खुशी खुशी में ही जो है एक्साइटमेंट में जो है एक्साइटमेंट के मामले में जो है उन्होंने उन चमकते वेव्स को भी हरा दिया. ठीक है, उन चमकते वेव्स से भी उन्होंने जो है बढ़िया डांस करके दिखा दिया. अ पोइट कुड नॉट बट बी गे. गे का मतलब हो गया खुश, हैप्पी. ठीक है, तो पोइट कहता है कि एक कवि जो है वो और कुछ नहीं बस खुश हो सकता है इन सच अ जोकंड कंपनी. इस तरह के चीयरफुल कंपनी में, इस तरह के चीयरफुल माहौल में एक कवि जो है वो कुछ नहीं बस खुश हो सकता है. आई गेज्ड एंड गेज्ड बट लिटिल थॉट व्हाट वेल्थ द शो टू मी हैड ब्रॉट. मैं बस देखता रहा और बिल्कुल नहीं सोचा कि कितनी बड़ी संपत्ति जो है इन डेफोडिल्स के शो ने जो है मुझे लाके दिया है. कितनी बड़ी संपत्ति? तो अब देखिए. फॉर ऑफ्टन व्हेन ऑन माई काउच आई लाई इन वैकेंट और इन पेंसिव मूड. क्योंकि अक्सर जब मैं अपने कोच पे लेटा रहता हूं बिल्कुल खाली, टेंशन वाले मूड में, सैड सीरियस मूड में, दे फ्लैश अपॉन दैट इनवर्ड आई which is the bliss of solitude. वो जो है उस अंदर वाले मन में, अंदर वाली आंखों के सामने में वो दोबारा से फ्लैश करने लगते हैं वो डेफोडिल्स के फ्लावर्स. अंदर
अंदर वाली आंख जो कि सॉलिट्यूड यानी कि अकेलेपन का आशीर्वाद है। जब आप अकेले होते हैं तो आप किधर देखते हैं? अपने अंदर झांकते हैं ना, अपने अंदर झांकते हैं मतलब अपनी यादों को ताजा करते हैं, अपने बीते हुए लम्हों को जो है आप दोबारा से जो है जीते हैं। तो उसी वक्त की बात करता है पोएट की, जब कभी मैं सीरियस मूड में होता हूं तो जो मेरी वो अंदर की आंखें हैं, जो मेरा अंतर मन है, उसके सामने वो डेफोडिल्स फ्लावर्स जो है वो फ्लैश करना शुरू कर देते हैं। एंड देन माई हार्ट विद प्लेजर फिल्स एंड डांसेस विद द डेफोडिल्स, और तब मेरा हृदय जो है खुशियों से भर जाता है और डेफोडिल्स के साथ जो है नाचने लगता है। So well, isn't it a beautiful poem? So well, you have understood this poem. In the next lesson, we will check out the comprehension section. So see you then. Bye bye.